बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मौसम के बदलते ही सूखी खांसी का घरों में आगाज़ शुरू हो जाता है और इसी वजह से ये खांसी फैलती चली जाती है, एक से दूसरे और दूसरे से तीसरे को। पते की बात यह है कि हमें किस तरह से इसका इलाज करना चाहिए और इस खांसी से किस तरह से बचे रहना चाहिए ताकि ये आपके घर में सबको ना लगे। सबसे पहले तो अगर शीर ख्वार को खांसी है तो इसको मदर फीड ज़रूर करवाती रहें, लेकिन बच्चों को स्कूल से भी बहुत जल्दी खांसी लग जाती है जो स्कूल गोइंग होते हैं। इनके लिए मास्क का ज़रूर इस्तेमाल करवाएं और हाथ धोने की आदत ज़रूर डलवाएं। अगर आपके घर में किसी को खांसी है, सूखी खांसी जो ड्राई खांसी भी कहलाती है, या किसी बच्चे को भी खांसी है तो उनको चाहिए सबसे पहले एहतियात करें ताकि घर में किसी और को खांसी ना लग जाए। आज जो रेमेडी मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ वो सूखी खांसी जो मौसम के चेंज होने में या मौसम के बदलने की वजह से हो जाती है उसके बारे में डिस्कस करूँगी। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको चाहिए आधा सेब, 7 अदद इंजीर, 2 कप पानी और 3 से 4 खाने के चम्मच शहद। अब आपने करना ये है कि एक पैन ले लें। इस पैन में पानी डालकर सिरप, इंजीर और शहद डालकर 10 मिनट के लिए उबालकर ठंडा करके छान लें। जब छन जाए तो आपके पास घर का बना हुआ खांसी का सिरप तैयार है। दरअसल होता कुछ यूँ है कि खांसी की वजह से आपके गले की नसें सख्त हो जाती हैं और अंदर से ड्राई होने लगती हैं। इस सिरप से आपके गले की नसें और हदूद नरम होते हैं। दिन में 4 मरतबा 1 गिलास गर्म पानी में 2 खाने के चम्मच इस सिरप के डालकर पी लें। इंशाल्लाह आपकी खांसी जो ड्राई खांसी है, जो फैलने वाली खांसी है घर वालों को, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी एक ही दिन में। ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और इसका फ़ायदा उठाइएगा। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। लाइक और शेयर ज़रूर करें। मज़ीद मालूमात के लिए प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें और अपना बहुत ख़याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।